सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःख भाग भवेत्। ठंडक के मौसम में एलर्जी, सर्दी, खांसी यानी ठंडक के मौसम में एलर्जी का होना अनिवार्य होता है। क्यों? खासकर ऐसे मनुष्य जो सांस फूलने की समस्या से ग्रसित है, जिनको अस्थमा है, उन लोगों को ठंडा के मौसम में खांसी, सांस फूलना, माने दमे की बीमारी तेज होता है। क्यों? उससे बचने का साधारण सा उपाय है। जिनको ठंडे के मौसम में खांसी अधिक होती है, सांस फूलता है, एलर्जी की शिकायत रहती है, ऐसे व्यक्ति ठंडक के मौसम में सबसे पहले वह अपने बेड पे अगर बैठते हैं या सोते हैं तो बिल्कुल अपने रीढ़ को, गर्दन को सीधा करके सोए। उनको गर्दन झुकना नहीं चाहिए। अगर बैठते हैं तो बिल्कुल अपने शरीर को सीधा करके बैठे, गर्दन बिल्कुल झुकाए नहीं। गर्दन को बिल्कुल अपने 90 डिग्री के कोण में खड़ा करके रखे, बिल्कुल तन के। अगर आप 90 डिग्री के कोण बनाकर रखते हैं अपने गर्दन को, अपने जहाँ पर बैठते हैं वहाँ बिल्कुल सीधा बैठते हैं, तो स्वतः आपका सांस फूलना, खांसी की जो समस्या है, यह स्वतः आपको कम महसूस हो जाएगा आपको उसी दिन। तो चाहते हैं कम पैसे की खर्च करें और बीमारी मेरा ठीक रहे, तो जिनको सांस फूलने की समस्या है, ठंडक के मौसम में खांसी अधिक होती है, सांस फूलता है, दम फूलता है, वैसे व्यक्ति अगर कहीं बैठते हैं, खाना खाते हैं या जिस जगह आप बैठते हैं वहाँ पर सिर्फ सीधा होकर बैठे, गर्दन को आप तनिक भी नहीं झुकाए, बिल्कुल गर्दन को आप 90 डिग्री के कोण में रखें और अपने नाक पे जिस प्रकार से हम मास्क लगाते हैं उस प्रकार से ठंडक के मौसम में मास्क लगा के रहे। अगर मास्क आपके पास नहीं है तो गमछे से, रुमाल से अपनी नाक को बांध के रखें। अब कहेंगे नाक के बांध को क्यों रखें? तो नाक के बांध के रखने के लिए कुछ वजह है, कुछ कारण है, जिसके कारण आपको सांस फूलती है, खांसी तेज हो जाती है। तो जब जैसे अभी ठंडा के मौसम लेके देख लीजिए, जब आप अपने बिस्तर में रहते हैं तो सोए रहते हैं, आप चद्दर, गमछा, जाजिम, रजाई, तकिया, तोशक इस प्रकार से आप अपने ओढ़े रहते हैं ऊपर से, क्योंकि उठने के बाद आपके भीतर की सांस गर्म निकलती है और गर्म सांस आप लेते हैं। जब गर्म सांस और गर्म आपकी सांसें गर्म निकलती है और उस बिछावन के भीतर में से गर्म सांस लेते हैं तो आपके उस वक्त वो खांसी आराम रहता है, रिलैक्स रहता है। ठीक उसी प्रकार जब आप ठंडे के मौसम में बिछावन पर से उठकर बाहर निकलते हैं, बैठते हैं, तो सुबह पहर की वातावरण ठंडा के मौसम में शीतलापन रहता है, तो हम गर्म सांस छोड़ते हैं और शीतल सांस लेते हैं। गर्म सांस छोड़ते हैं और शीतल सांस लेते हैं, जिसके कारण शीतल सांस लेने के कारण हमारी वह वायु फेफड़े पर प्रभाव डालता है। जब साधारण सी बात ले लीजिए, अगर एक भट्टी में हम आग सुलगाए और ऊपर से पानी के छींटे मारते जाए तो उस भट्टी का क्या हाल होगा सो तो जानते ही है। तो उसी प्रकार से जब आप सुबह पर उठते हैं तो आप अपने शरीर से गर्म सांस छोड़ रहे हैं, लेकिन आप तो जो सांस ले रहे हैं वह जो वायु ले रहे हैं वो तो शीतल ले रहे हैं।
तो शीतल वायु आपकी फेफड़े पर प्रभाव डालता है, आपके फेफड़े को निष्क्रिय करता है, आपको फेफड़े में शीतलता प्रदान करता है, जिससे आपकी सांस फूलना तेज हो जाती है। तो इस प्रकार से अगर एलर्जी से बचना चाहते हैं, खांसी से बचना चाहते हैं, सांस फूलता है उससे बचना चाहते हैं, तो आप सुबह पर ज्यों ही उठते हैं अपने नाक को गमछे से बांध लें, या ठंडक के मौसम में आप मास्क का बराबर प्रयोग करेंगे तो सर्दी खांसी एलर्जी से आप निजात पा सकते हैं।